एक विशाल बकरी गांव में चश्मा पहनकर एंट्री मारती है। एक चालाक बच्चा उसके गले में रिबन बांधता है और नाम रखता है डिस्को। बच्चा बकरी को डांस सिखाता है और थोड़े ही दिन में दोनों गांव के चौराहे पर धमाल मचाने लगते हैं। लोग जमा होकर तालियां बजाते हैं जब बकरी बैकफ्लिप करती है। बच्चा उसे आम खिलाता है, सिर पर प्यार करता है और दोनों मिलकर सिंक्रोनाइज्ड मून वॉक की प्रैक्टिस करते हैं। एक दिन बकरी हंसती है और ग्लिटर उड़ता है, फिर वो लेट जाती है। बच्चा घबरा जाता है। अचानक बकरी कूद कर उठती है और एक सुनहरी डिस्को बॉल गिरा देती है, लेकिन फिर रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया।